तो फ्रेंड्स आज आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Realme 12 एंड्रॉइड मोबाइल फोन में अगर आपके मोबाइल से फोन करते समय यानी कॉल पे बात करते समय अगर आपके मोबाइल फोन से आवाज नहीं आती है ना, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए आप वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले फोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपके फोन में फाइल का ऐप होता है, इस फाइल का ऐप को ओपन कर लेना है। इस ऐप के अंदर आपको ना नीचे की साइड ये ऐप्स का ये वाला ऑप्शन आपको टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप जो लिखा हुआ है इसे आपको टैप करना है। अब देखिए इस वाले पेज में आपको एंड्रॉइड सिस्टम का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको एंड्रॉइड सिस्टम के इस पेज में स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में आपको क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन में आपका जो स्पीकर होता है स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी जमा हो जाती है जिसके कारण आवाज नहीं आती है फोन करते समय। ध्यान रखना है स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू कर लेना है। इसके बाद मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। इसमें सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर अपडेट आपको लिखना है। नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ये ऑप्शन शो होता है, इसे आपको टैप करना है। अब आपको जो है इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर ये सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, आपको नीचे ऑप्शन मिलता है इरेज़ ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट, इसे टैप करना है। अगले पेज में आपको इरेज़ ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है, नीचे आपका पेज आता है, इसमें इरेज़ डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखना है, आपके फोन में जितना भी डेटा है उसका बैकअप ले लीजिए अपने फोन में। और दूसरी बात ये ध्यान रखना है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रख लेना है। तो ये दो काम पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए तरीके आप यूज करेंगे तो इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।